नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल आकाश स्टीम सिस्टम पे एक बार फिर से आपका स्वागत करते हैं। ये देखिए, आज एक ये 32 इंची का स्मार्ट टीवी है एलजी का। इसमें साउंड की दिक्कत है, तो चलिए इसको साउंड को हम रिपेयर करेंगे और इसमें देखेंगे क्या दिक्कत है इसमें। तो वीडियो में बने रहिए और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो आज की वीडियो कुछ यूनिक होने वाली है। चलिए इसको मैं आपको चला करके चेक करा देता हूं और जो भी दिक्कत है आपके सामने आ जाएगी। तो वीडियो में बने रहिए। अब वीडियो को चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले दोस्तों, आप अपना प्यार और सपोर्ट ज़रूर बनाए रखिएगा। ये देखिए, इसका मैंने बैक कवर खोल दिया है। अब पीछे से मैं दिखाता हूँ कुछ इस तरीके से ये लगता है। इसमें देख लीजिए, ओरिजिनल इसमें मदरबोर्ड और सप्लाई दोनों लगा हुआ है। इसमें सब कुछ ओरिजिनल लगा हुआ है। इसमें पैनल चेंज किया हुआ है कि पैनल जो है ना दूसरा कंपनी का, इसमें सैमसंग का पैनल इसमें पहले से लगाया गया है। चलिए इसको ऑन करते हैं। ये देखिए, हमारा एलजी का लोगो आ चुका है। अब इसको चालू हो जाने देते हैं, इसके बाद आपको चेक कराते हैं। ये देखिए, हमारा ये स्क्रीन पे नो सिग्नल आ चुका है। अब चलिए इसको हम सेट बॉक्स से कनेक्ट करते हैं और इसको देखते हैं, क्योंकि इसमें इसको जो है ऑनलाइन हमने चला के चेक किया था, लेकिन इसमें कोई साउंड नहीं आ रहा था। अब सेटर बॉक्स से एक बार चेक कर लेते हैं। ये देखिए, पिक्चर हमारी आ चुकी है, लेकिन ऑडियो इसमें नहीं आ रहा है। बिल्कुल इसमें ऑडियो नहीं आ रहा है। तो आज इसी की हम रिपेयरिंग करने वाले हैं। तो इसमें स्पीकर में कोई साउंड नहीं आ रहा है, कोई हमिंग नहीं आ रहा है, किसी भी चैनल लेफ्ट राइट किसी चैनल में नहीं आ रहा है। तो इसको किस तरीके से इसके प्रॉब्लम को दूर करते हैं, तो आज इसी वीडियो होने वाली है। तो वीडियो में अब बने रहिएगा। अब वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा ताकि आपको समझ में आए। तो ये दोस्तों, मैंने इसको चेक किया, इसकी मेन आईसी की दिक्कत है, क्योंकि 2 जगह से टीपी रिपेयर होने के लिए गया था, लेकिन ये रिपेयर वहाँ पे कस्टमर नहीं कराए, क्योंकि उनको डाउट था कि शायद दुकानदार गलत मुझे बता रहा है। तो ये 2 दुकान पहले भी जा चुके हैं, तीसरी बार मेरे पास आए हैं। तो हमने भी चेक करके इनको यही बताया कि इसकी मेन आईसी जो है हमारा ऑडियो पर आउटपुट नहीं दे रहा है। तो इसमें जो है ना दूसरा बोर्ड डालना पड़ेगा, तभी इसमें ऑडियो आ पाएगी। और वो भी ऑडियो तभी आएगी दोस्तों, सिर्फ ये सेटर बॉक्स से अगर चलाया जाएगा तभी इसमें ऑडियो आएगी। अदरवाइज ऑनलाइन अगर चलाते हैं तो इसमें ऑडियो नहीं आएगी, क्योंकि मेन आईसी से आउटपुट नहीं हो रहा है। तो उसको हम कुछ नहीं कर सकते। अगर साउंड आईसी से दिक्कत होती तो साउंड आईसी चेंज किया जा सकता था, लेकिन मेन आईसी से आउटपुट नहीं हो रहा है। यहाँ 2 आउटपुट निकलता है हमारा, लेकिन दोनों में से एक भी नहीं आ रहा है। ये देखिए, मैं छोटा सा ये सर्किट है ये ऑडियो बोर्ड का। तो आज हम यही लगाने वाले हैं। तो इसको लगाने में कोई दिक्कत आपको ना आए, इसलिए हमें इसको वीडियो आपके लिए बना रहे हैं। तो इसमें कनेक्शन बहुत ही ईजी होता है। यहाँ बोर्ड पे देखिए, एक साइड 3 पॉइंट बने होते हैं, एक साइड आपको 4 पॉइंट बने आपको मिल जाएंगे। आपको पीछे से दिखाता हूँ, ये देखिए। तो इसमें दोस्तों एक साइड 3 पॉइंट बने होते हैं, एक साइड आपको 2 पॉइंट बने हुए मिल जाएंगे, और एक साथ में 4 पॉइंट बने होते हैं। तो चलिए पहले इसको मदरबोर्ड को निकाल लेते हैं फटाफट से, इसके बाद इसके कनेक्शन हम आपको करके दिखाएंगे। तो वीडियो में बने रहिए। और इस वीडियो के माध्यम से आपको जो दोस्त ऑडियो बोर्ड कभी चेंज नहीं किए हैं, उनके लिए बहुत हेल्पफुल वीडियो होने वाली है। ये देखिए, मदरबोर्ड मैंने खोल लिया है। अब इसका कनेक्शन किस तरीके से करना है, ये आपको वीडियो को बहुत ध्यान से आपको देखना है, तभी आप समझ पाएंगे कि किस तरीके से इसमें ऑडियो बोर्ड का कनेक्शन किया जाता है। अगर हमारा ऑडियो सेक्शन ख़राब हो जाता है तो उसके ऑडियो के लिए हम क्या करना होता है। तो इसको वीडियो को पूरा देखिए बिना स्किप किए। आपको एक एक कनेक्शन आपको डिटेल से समझा दिया जाएगा कि किस तरीके से इसको ऑडियो बोर्ड को इसमें कनेक्शन करना है, ताकि इसी बोर्ड से हमारा ऑडियो चालू हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और इसको वोल्टेज हम चेक करके इसको बताते हैं आपको किस तरीके से आपको चेक करना है। तो इसको जो है हम चला करके भी चेक करेंगे और कहाँ कहाँ कनेक्शन इसका करना है ये भी आपको दिखाएंगे। तो अभी फ़िलहाल मैंने देख लीजिए, इसका LVDS सब कुछ हमने खोल रखा है। अब इसको जो हम सप्लाई को चेंज करके इसको दिखाएंगे कि किस तरीके से आपको करना है। तो ऐसी दिक्कतें अक्सर आ जाती है
कभी कभी ऐसा होता है कि मेन आईसी से ऑडियो सेक्शन हमारा ब्रेक हो जाता है, तो हमें अलग से ऑडियो बोर्ड डालने की ज़रूरत पड़ता है, और नहीं तो पूरा मदरबोर्ड ही चेंज करना होता है। तो ये ओरिजिनल बोर्ड है। यहाँ देख लीजिए, ये ऑडियो का हमारा 2 लेफ़्ट और राइट जो है सेक्शन है। तो यहाँ से हमको कनेक्शन निकालना है। तो इसके लिए चलिए मल्टीमीटर ले लेते हैं। आपको कनेक्शन कैसे करना है इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। तो प्रोब को जो है अभी पहले कंटिन्यूटी मोड पे इसको सेट कर लीजिए, और यहाँ पे देख लीजिए, ये देखिए इसमें एक वीडियो का है, सबसे पहला वीडियो का है, इसके बाद लास्ट वाला दोनों ऑडियो का है, लेफ़्ट और राइट। ये देख लीजिए लाल वाला और वाइट वाला ये ऑडियो का है। तो एक प्रोब को हम इस साइड से चेक करेंगे और दूसरा कार्ड के पीछे साइड से है। इसका कनेक्शन भी आपको चेक करना है, तो कंटिन्यूटी मोड पे आपको चेंज आप कर सकते हैं, क्योंकि इसको चेक करने का तरीका यही है, ताकि आपको समझ में आएगा। अब चलिए इसको हम कनेक्शन आपको बताएं कि किस तरीके से करना है। तो ये ऑडियो बोर्ड छोटा सा है, इसका कनेक्शन पहले आप समझ लीजिए। आप यहाँ पे ऊपर की तरफ आप ध्यान दीजिए, तो यहाँ 3 पॉइंट बने हुए हैं, जो कि हमारा लेफ़्ट, राइट और बीच में ग्राउंड का पॉइंट होता है। ऊपर की तरफ में 3 वायर इसमें जुड़ेंगे, और नीचे उसका सेम नीचे ही देखेंगे तो यहाँ पे 2 स्पीकर के लिए 4 पॉइंट बने हुए हैं, एक लेफ़्ट और एक राइट चैनल के लिए। ठीक है, तो यहाँ आप समझ गए। और एक साइड देखिए, साइड में आपको माइनस और प्लस दिया हुआ है, जहाँ पे 12 वोल्ट ये लिखा हुआ है। आप इस बोर्ड को 12 वोल्ट से 24 वोल्ट तक ये ऑपरेट हो सकता है। तो इसको हम 12 वोल्ट के कनेक्शन देंगे तो ये हमारा ऑपरेट होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे ध्यान दीजिए, ये 12 वोल्ट लिखा हुआ है। तो कैसे कैसे कनेक्शन है, पहले चलिए इसको हम फटाफट से कनेक्शन करके आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से कनेक्शन होता है। इसके बाद आपको डिटेल से समझाएंगे। तो चलिए, इसके लिए हमें वो कुछ वायर की ज़रूरत होगा। ये देख लीजिए, ये ऑडियो इनपुट के लिए हमने लिया है, तो इसमें कनेक्शन कर देना है। ऑडियो इनपुट के लिए हमें 3 ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए कनेक्शन कर लेते हैं। तो ये देखिए, ये कनेक्शन हमने कर लिया है। यहाँ पे देखिए 3 वायर एक साइड हो गया है। ये देखिए 3 वायर एक साइड है, 2 वायर ये देखिए नेगेटिव और पॉजिटिव 12 वोल्ट के लिए हो गया है। और नीचे आप देख लीजिए, नीचे की तरफ 4 वायर है जो स्पीकर के लिए है। ये अभी ये वाला इनपुट हो जाएगा हमारा, और नीचे ये जो दिख रहा है ये हमारा 2 स्पीकर के लिए आउटपुट के लिए हो गया। तो आप चाहे तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा, और फिर भी अगर कन्फ्यूजन हो तो आप कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। अब चलिए यहाँ पे इसको किस तरीके से कनेक्शन करना है ये भी हम जान लेते हैं। तो यहाँ वीडियो आपको बिल्कुल स्किप नहीं करना है। तो ये देखिए, ऑडियो का इनपुट हमारा ये 3 पॉइंट जो देख रहे हैं, ये ऑडियो का लेफ़्ट और राइट, और बीच में इसका ग्राउंड का है। तो इसका कनेक्शन कहाँ करना है इस चीज़ को आप ध्यान दीजिएगा, क्योंकि सबसे अहम कनेक्शन आपको यहीं पे आपको मिस नहीं करना है। और कनेक्शन ध्यान से देखिए, तभी कनेक्शन कीजिएगा, नहीं तो आपका मदरबोर्ड ख़राब हो सकता है। ये देखिए, लेफ़्ट और राइट का 2 पॉइंट हमें सिर्फ यहाँ से हमको पिकअप उठाना है। तो इसके लिए हम मल्टीमीटर को हम कंटिन्यूटी मोड पे हमने सेट कर दिया है। अब इसको देखिए, एक ये प्रोब के अंदर हमने डाल दिया, दूसरे साइड से यहाँ देख लीजिए हमारा कंटिन्यूटी किस पे बोलता है। तो एक हम यहाँ है आपको लेफ़्ट का या राइट का यहाँ पे कनेक्शन हम एक देंगे, फिर उसके बगल वाले को भी चेक करेंगे। तो ये देखिए हमारा दोनों ये लेफ़्ट और राइट का मिल गया। और ग्राउंड आप चाहे तो कहीं से भी बोर्ड में आप उठा के दे सकते हैं। आप ये देख लीजिए, ऑडियो के लिए हमें ग्राउंड की ज़रूरत पड़ेगा, तो कहीं से भी आप चाहे HDMI पोर्ट से भी आप ले सकते हैं, लेकिन इसके सॉकेट के बगल में ही ग्राउंड बना हुआ है, तो हम वहीं से ले लेंगे इसको। चलिए इसको फटाफट से इसका भी कनेक्शन हम कर लेते हैं, ताकि टाइम आपका बर्बाद ना हो। तो यहाँ देखिए तीनों कनेक्शन हम यहाँ से ले लेते हैं, लेफ़्ट राइट का और ऑडियो का, ग्राउंड का भी हमारा कनेक्शन ये कर लेते हैं। इसके बाद आपको यहाँ देखिए, ये हमने अब हमको यहाँ से चेक करना, हमें 12 वोल्ट की कनेक्शन हमें यहाँ चेक करनी है। तो इसको बोर्ड को टाइट कर दीजिए अच्छी तरीके से। इसके बाद यहाँ पे हमको 12 वोल्ट का कनेक्शन करना है।
तो ये कहाँ से 12 वोल्ट लेना है, तो उसके लिए मल्टीमीटर को हम 200 रेंज पे सेट कर देते हैं। अब बोर्ड में हमने सप्लाई दे दिया है, और एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि वायर कोई बॉडी से टच ना करे, इस चीज़ का ध्यान रहे। तो चलिए 200 रेंज पे हमने सेट कर दिया है। अब यहाँ पे आपको 12 वोल्ट का यहाँ पे आपको देने के लिए आपको चेक कर लेना है। तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे 1.7 वोल्ट आ रहा है, तो ये हमें नहीं चाहिए। यहाँ एक कैपेसिटर लगा हुआ है, यहाँ पे आपको 12 वोल्ट मिल जाएगा, ये देखिए। लेकिन हम ये कैपेसिटर से नहीं लेंगे, जो यहाँ देखिए वायर का जैक लगा हुआ है, यहाँ से हम लेंगे 12 वोल्ट, ताकि हमें सोल्डिंग वगैरह करने में दिक्कत ना हो। क्योंकि कैपेसिटर से अगर हमारे मैकेनिक भाई अगर वहाँ से सोल्डिंग करने की कोशिश करते हैं, तो कई बार ऐसा होता है कि कैपेसिटर उखड़ जाता है, प्रिंट से हट जाता है, तो उन्हें दिक्कत आ सकती है। तो कोशिश करें जहाँ जैक लगा हुआ है वहाँ से आप 12 वोल्ट ले लें, क्योंकि वहाँ पे आपको माइनस और प्लस दोनों मिल जाते हैं। तो यहीं से हम लेंगे इसका 12 वोल्ट, क्योंकि ऑडियो बोर्ड को हम 12 वोल्ट देने की ज़रूरत पड़ेगा। अब चलिए इसको हम सॉकेट को निकाल लेते हैं। तो यहाँ से सॉकेट के तीसरे पॉइंट पे 1, 2 और 3, यहाँ पे तीसरे नंबर पे हमारा 12 वोल्ट का प्लस जो है आ रहा है। तो हम यहाँ से तीसरे पॉइंट से हम 12 वोल्ट का कनेक्शन हम लेंगे। तो यहाँ से हमको नेगेटिव अगर नहीं भी लेते हैं तो हमारा काम चल जाएगा, क्योंकि हमने ऑडियो इनपुट लिया है, वहाँ पे हमने ग्राउंड ले लिया है। आप चाहे तो यहाँ से ले सकते हैं, अब चाहे तो केवल यहाँ से 12 वोल्ट आप ले लेंगे, तभी आपका बोर्ड चल जाएगा, क्योंकि ग्राउंड एक ही हमको ज़रूरत पड़ता है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना, और यहाँ कनेक्शन गलत बिल्कुल नहीं करना है, नहीं तो आपका मदरबोर्ड डेड हो जाएगा। इस चीज़ को आपको पूरा ध्यान रखना है। चलिए यहाँ से हम 12 वोल्ट का भी कनेक्शन हम ले लेते हैं। यहाँ से माइनस और प्लस दोनों ले लेंगे हम। यहाँ से तीसरे नंबर पे हमारा प्लस हो जाता है, और सबसे लास्ट वाला पॉइंट जो है ये हमारा माइनस का है। तो ये हमने ले लिया है। अब इसके बाद इसको एक बार हम चालू करके देखेंगे कि हमारा ऑडियो बोर्ड में सप्लाई आया कि नहीं, चालू हमारा हुआ है कि नहीं। तो यहाँ पे जहाँ आपको डाउट होता है वहाँ पे आप चाहे तो स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। ये देखिए 12 वोल्ट का कनेक्शन हमारा हो चुका है, इनपुट का भी हमारा कनेक्शन हो चुका है। अब इसको चलिए रखते हैं, इसको चालू करके एक बार पहले हम चेक कर लेते हैं। तो और एक चीज़ ध्यान रखिएगा चालू करने से पहले, ताकि आपका बोर्ड किसी चीज़ में शॉर्ट ना हो, तो इस चीज़ का आपको पूरा ध्यान रखना है। अब चलिए जैक लगा करके एक बार हम चालू कर लेते हैं, और इस बोर्ड के नीचे कोई पेपर वगैरह आप कुछ भी डाल लें, तभी चेक करें इसको, नहीं तो अगर बॉडी से कहीं टच हो जाएगा तो आपका सर्किट बेकार हो जाएगा। तो चलिए इस पेपर हम लगा लेते हैं इसको ऑडियो बोर्ड के नीचे। इसके बाद इसको चालू करेंगे, और जो भी वायर हो छिला हुआ उसको एक चीज़ का ध्यान रखें कि कहीं बॉडी से टच ना करे, इसका पहले आप ध्यान रखें। और जब भी काम करें तो पावर का प्लग निकाल के इसके बाद सोल्डिंग वगैरह जो भी करना हो पावर प्लग बंद करने के बाद ही करें। चलिए एक बोल्ट इसको हम टाइट कर देते हैं, ताकि हमारा मदरबोर्ड जो है ग्राउंड हो जाए। इसके बाद इसको हम चालू करेंगे। इसके बाद अभी फ़िलहाल जो इसमें हमने LVDS का कोई भी कनेक्शन नहीं किया है, अभी नहीं करेंगे। पहले इसको चेक करा देते हैं आपको कि हमारा ऑडियो बोर्ड पे सप्लाई आया है या नहीं। अब चलिए इसको पावर दे देते हैं। पावर देने के बाद इसको चेक करेंगे इसका, और ये वायर को अलग अलग कर दे। इस चीज़ का सावधानी थोड़ा सा आपको बरतने की ज़रूरत है। तब आप देख लीजिए यहाँ पे हमने 12 वोल्ट का कनेक्शन भी हमने कर दिया है, और इनपुट भी कर दिया है। अब हमें इसमें पावर सप्लाई चेक करना है। चलिए इसको चालू करते हैं। ये हमने लगा दिया है। तो आप यहाँ देखेंगे हमारा ऑडियो बोर्ड पे ये सप्लाई हमारा आ चुका है। मैं आपको पास से दिखा देता हूँ। यहाँ पे हमारा ऑडियो बोर्ड पे हमारा आप देख सकते हैं रेड कलर का इंडिकेटर जल चुका है। तो ये हमारा ऑन हो चुका है। ये देखिए, अब यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट आप बिल्कुल लेकर के आप रख लीजिएगा। ये देखिए हमारा टीवी ऑन हो चुका है। अब हम इस पे स्पीकर का कनेक्शन करना रह गया है, यहाँ पे आप ध्यान दीजिए। तो चलिए हम अब स्पीकर का इसको कनेक्शन कर लेते हैं। इसके बाद इसको हम चला के देखेंगे। तो इसको पावर निकाल करके इसके बाद कनेक्शन को कर लेते हैं, और टेप वगैरह सब कुछ हम लगा देंगे। इसके बाद आपको चालू करके दिखाएंगे। तो दोस्तों आप इसी तरीके से आसानी से अपने LED टीवी में ऑडियो बोर्ड का कनेक्शन आप कर सकते हैं। ये देखिए जैक हमने काट के हटा दिया है।
और यहाँ पे सोल्डिंग करके अच्छी तरीके से टैपिंग कर देंगे। तो ये हमने देखिए इसका टेपिंग वगैरह सब कुछ हमने कर दिया है। अब इसको अंदर रख के इसको चालू करके हम चेक करेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों हम ऑडियो ज़्यादा आप सुना नहीं सकते, इसलिए हमने पेपर इसके ऊपर थोड़ा सा फाड़ करके लगा दिया है, स्पीकर के ऊपर रख दिया है। अब चलिए LVDS का पट्टा वगैरह जो भी है सब लगा करके इसको हम फाइनली चेक करते हैं। और LVDS अच्छी तरीके से बिठाएं, नहीं तो पैनल ख़राब हो सकता है, तो आगे को और भी दिक्कतें आ सकती है, इसलिए LVDS को अच्छी तरीके से आप लगाएं। अब चलिए इसको हम चालू करके इसको चेक करते हैं कि हमारा ऑडियो चालू हुआ है कि नहीं। तो ये देखिए हमारा ये ऑन हो चुका है। अब इसमें हमारा ऑडियो भी आ चुका है। अब आपको चेक करके आपको दिखा देता हूँ। पहले कनेक्शन ये देख लीजिए, आपको पास से आपको दिखाते हैं। यहाँ देखिए हमारे स्पीकर में गाना शुरू हो चुका है, लेकिन हम ज़्यादा साउंड यहाँ पे आपको नहीं सुना सकते हैं। तो ये पेपर के ज़रिए आपको पता लग रहा होगा कि स्पीकर हमारा ऑन हो चुका है। और मदरबोर्ड पे आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने ऑडियो का कोई जैक नहीं लगा हुआ है। हमारा दूसरा मदरबोर्ड से ऑडियो बोर्ड से हमारा स्पीकर चल रहा है। तो हमारा दोनों स्पीकर चालू हो चुका है, लेफ़्ट और राइट दोनों चालू हो चुका है। तो इस तरीके से आप अपना जो है LED को रिपेयर कर सकते हैं बिना मदरबोर्ड चेंज किए हुए। तो ये छोटी सी ऑडियो बोर्ड लगाने से आपका मदरबोर्ड बच गया है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। तो हमें उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी और दोस्तों कनेक्शन करना आप सीख चुके होंगे। अब चलिए हम इसको पिक्चर भी आपको दिखा देते हैं। ये देखिए, और एक ख़ास चीज़ मैं दोस्तों वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा, जो कि आप इस LED TV पे आपने देख पाया है या नहीं देख पाया, लेकिन मैं आपको बता दूंगा। इससे पहले चलिए इसको हम टेप कर लेते हैं अच्छी तरीके से, और टेपिंग बढ़िया से करें। और ऑडियो बोर्ड के नीचे कुछ आपके पास अगर डबल टेप हो तो डबल टेप लगा दे। अगर डबल टेप नहीं है तो कोई पेपर वगैरह हो या नीचे टेप लगा करके अच्छी तरीके से इसको चिपकाए, ताकि बॉडी से ये टच ना हो। अब चलिए देखिए फाइनली इस तरीके से हमने चिपका दिया है। तो ये आज की छोटी सी दोस्तों वीडियो थी, जो हमें उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। आप पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और शेयर कमेंट करके ज़रूर बताइए कि हमारे वीडियो कैसी लगी आपको दोस्तों, क्योंकि आपके लिए ऐसी वीडियो लेकर के आते रहते हैं। तो ये आज की छोटी सी वीडियो है। हम फिर किसी और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। तो दोस्तों इसमें क्या खास कमी है वो मैं पहले आपको बता दूं। ये वीडियो आप ध्यान दीजिए, इसमें जो है मैपिंग की प्रॉब्लम है, जो कि सही नहीं हो रहा था। कस्टमर ये उल्टा ही टीवी टांग करके चला रहे हैं, तो हमने भी वैसे इनको चालू करके दे दिया है। तो ये इसमें दिक्कत है, मिरर जो है उल्टी लगी है, आपने ध्यान नहीं दिया है। तो चलिए हम फिर किसी और नए वीडियो में